शर्मा सर, ये हम कहाँ आ गए और हमें यहाँ पे क्या मिलने वाला है? मेन सेक्टर 53 फरीदाबाद के अंदर लेके आया हूँ आपको। भारत कॉलोनी, गांधी कॉलोनी के बीचों बीच। अगर आप मकान चाहते हैं, मकान भी दूंगा। अगर प्लॉट चाहते हैं तो प्लॉट भी दूंगा, वो भी इंटरनेशनल, 4 इंटरनेशनल स्कूल के पास दूंगा। मेन बसावट बिल्कुल, आप चारों तरफ मीटर लगे हुए दूंगा। और स्कूल, मंडी, सब्जी मंडी और इंडस्ट्रियल एरिया से लगता हुआ प्रोजेक्ट। अधिक जानकारी के लिए दिए गए नंबर पर कॉल करें।